गाइस, मेरा नाम है अरविंद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। गाइस, आज मैं आपको दिखाऊंगा सैमसंग का और जिसके अंदर चार्ज नहीं हो रहा है। तो पहली बात तो ये फ़ोन फ्रंट से खुलते हैं और बहुत ही ज़्यादा मुश्किल से खुलते हैं। तो आज इसको इजीली ओपन कैसे करें ये दिखाऊंगा। और दूसरी चीज़, इसका जो चार्जिंग जैक है सॉकेट, ये चेंज करेंगे हम। और बने रहिए वीडियो में, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको दिखाऊंगा और आगे ही कैसे करेंगे।